क्या था ये? मेरी गांड से निकला हुआ पात था जो आपके मुंह पे लगा और आपने सूंघ लिया। क्या पागल हो गए हो? गाइस कैसे हो आप लोग ठीक हो गए? मैं आपका सलमान खान एक बार फिर से आ चुका हूँ। कुछ धमाल मचाऊंगा, बड़ा मज़ा आने वाला है। थारा भाई इतने पाद मारेगा आज, इतने पाद मारेगा कि दिशा ने सोची ना होगी, आज उसे सड़ा डालूंगा। गाइस मेरे साथ हर बार मज़े लेती है, इस बार जो है ना ऐसा करूँगा, ऐसे ऐसे पाद मारूंगा, धम्म से ऐसे मारूंगा कि पूछो ना। मज़ा आने वाला है गाइस वीडियो में। वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और मेरे पादों पे ध्यान दीजिए। यो हनी सिंह। A few moments later. गाइस जीशा को कॉल कर चुका हूँ, आने वाली है, वो रास्ते में थी। बस कुछ ही देर का इंतज़ार है, उसके बाद थारा भाई इतने पाद मारेगा, इतने मारेगा, आज पूरा हिला के रख दूँगा। बेंच भी हिलेगी, वाइब्रेट होगी आज। मज़ा आने वाला है गाइस। वीडियो को स्किप बिल्कुल ना करना प्लीज़। देखो, इतना देखो, इतना देखो, ऐसे ऐसे पाद मार दूंगा रंग बिरंगे, मज़ा आ जाएगा। चलो, लग रहा है मैडम आ रही हैं और लहरा रही हैं, पाद सूंघने आ रही हैं। हम पाद सुनाएंगे उन्हें, इतने पाद सुनाएंगे। हेलो, इधर आइए, इधर, उधर नहीं जाना है। चिल्ला नहीं रहे हैं, आइए बैठिए। हाउ आर यू? बेंच पे बैठे हम। गुड। हाथ मिलाइए। हाँ ठीक है। ठंड हो रही है इसलिए। और बताओ, मास्क हटाओ। ए यार, 2000 मास्क का तो चलान है हटाओ। यहाँ। 2000 का हम 2000 दे देंगे। मास्क हटाओ, मास्क हटाओ। और बताओ। और सब बढ़िया, तुम बताओ। ठंड है यहाँ पे, इतनी हवा चल रही है पता। आज मज़ा आ गया भाई साहब। आज ऐसे ऐसे पता, मम्मी ने हमारी 3-4 चीज़ें बनाई थी, मज़ा आ गया। आज मूली के पराठे खाए, एक नंबर के, और आलू के पराठे थे, ठीक है, बथुए की सब्जी, प्याज और मूली की वो थी सैलेड। मजे लेके आ रहे हो। पूरे मज़े लेके आया हूँ, आज मज़ा आ गया। और ऐसे ऐसी चीज़ें क्या बताऊँ, अभी मैं देख चुका हूँ ना ट्राई करके। अब तुम एक बार और ट्राई करना, तुम्हें ही मज़ा आएगा अभी। ठीक है, बताना कैसा टेस्ट है। हाँ तो अभी घर के मेरे लिए स्पेशली बना के रखा। नहीं, तुम्हें घर जाने की ज़रूरत ही नहीं है, तुम्हें तो यहीं पता चल जाएगा अभी। यहाँ कैसे? यहाँ अभी पे पता चल जाए, थोड़ी देर बैठो, बवाल होएगा, बवाल, बवंडर आ जाएगा, बवंडर। मज़ा आने वाला है। हमारे अंदर जोगिंदर थोड़ी, आज बवंडर घुसेगा, बवंडर। जोगिंदर तो भाई वो तो छाती पीट के रह जाएगा बेचारा, उसकी छाती ना टूट जाए। हमें छाती थोड़ी छोड़ना है, हम तो कुछ और तोड़ेंगे। देखो अभी थोड़ी देर में। ज़्यादा फॉर्म में नहीं आज तुम। आज भैया जोगिंदर गया, आज बवंडर आएगा, देखो। चाय पीने का मन कर रहा है। चाय भी भूल जाओगी आज तुम। ऐसी चीज़ पिला देंगे सड़के से, मज़ा आ जाएगा। पागल हो गए हो क्या? देखना सिर्फ बस। कर रहे हो? कुछ नहीं, बैठा हूँ। बैठो ना। क्या रहे हो? कुछ कर थोड़ी रहा हूँ, बैठा हूँ भाई, बवंडर ला रहा हूँ। थोड़ा देर बैठो, फिर देखो कितना अच्छा लगेगा तुम्हें मेरे साथ बैठने में। इधर आओ, फील करो। क्या फील करूँ? पागल हो गए। गर्मी आएगी, गर्मी, एहसास होएगा अभी गर्मी का। इधर आओ, पास में आओ, पास में। हाँ भाई, कैसा लग रही है? चलें चाय पीते हैं यार, चाय पीने का चाय वाला टेस्ट निकलेगा अभी। बैठो तुम इधर, पास में आके बैठो, ये निकलेगा अभी चाय का टेस्ट। रुक जाओ तुम थोड़ी देर। क्या कर रहे हो ये? पागल हो गए हो क्या तुम? क्या पागल हो गए हो? बैठो ना। क्या बैठो? क्या हो गया? नहीं है तुम्हें? क्या किया तुमने अभी? क्या कर दिया? ये क्या किया था अभी तुमने? ये तो नेचुरल है, सबको आ जाता है, मेरे को भी आ गया, क्या करा जाए। क्या नच तो यार, मुंह पे हगोगे क्या मेरे मुंह पे? लग गया क्या? अरे मुंह तक हवा आई, पागल हो क्या तुम? मुंह तलक हवा आई। कैसा टेस्ट था बताओगी जरा? सलमान बदतमीजी मत करो मेरे साथ, ठीक है? ये क्या था? ये मूली के पराठे का क्या था, था आलू ये? के पराठे का। क्या था ये? जो मेरी गांड से निकला हुआ पात था, जो आपके मुंह पे लगा और आपने सूंघ पागल हो लिया। गए हो क्या? क्या पागल हो गए हो? अरे बैठो यार, एक इतने एक ले आया। बदतमीज कब से हो गए तुम? अब नहीं आएगा ना, बैठो।
वो तो चूतड़ों में थोड़ा दर्द हो गया था इसलिए आ सलमान गया। अच्छा सॉरी, गलती हो गई मैडम, आप पता नहीं था आप जो। अरे यार ये पादरी साला अभी आना था। तो हम मुंह बंद करोगे अपना? ठीक है अब नहीं आना भाई। यूज मत करो एक तो। क्या हो गया यार, नेचुरल है सभी क्या बात। नेचुरल? तो ऐसे मुंह पे थोड़ी बैठ के मारोगे मेरे। तो कहाँ बैठ के साइड में मारो? चले जाते कहीं। साइड में चला जाता। ये सेंस थोड़ी ना बनती है। तमीज ही नहीं। सलमान क्या? मैं जा रहा हूँ। अच्छा बैठो ना, कुछ ना नहीं, बहुत बदतमीजी कर बस रहे हो। कुछ नहीं कर रहा हूँ। अच्छा अब नहीं करूँगा बस लास्ट। पब्लिक प्लेस है यहाँ पे, ठीक है? बदतमीज तरीके से रहो। तो क्या हुआ, उन्हें क्या खुशबू आ रही है आज परफ्यूम की? मम्मी ने बनाया हमारा ज्यादा पराठा नहीं हो रहा तुम्हारा, एक ज्यादा नहीं हो नंबर का रहा। A1। ज्यादा क्या नहीं हो रहा तमीज में रहो सलमान, ठीक है? यार, थोड़ा सा पेट में प्रॉब्लम हो गई थी, निकल गया, क्या करा जाए, इतने थोड़ी मूली आया। और आलू के पराठे खाने जरूरी थे क्या? जब भी बस की भैया हमारे बस की तो बहुत कुछ थी। पता नहीं कैसी हरकतें कर रहे हो अब बैठो, अच्छा एक बार और बैठो, कुछ नहीं। सलमान। यहाँ तुम्हारे बात सुनने नहीं आई मैं, ठीक है? फालतू की बकचोदियां कर रहे हो यहाँ पे। बाद नहीं सूंघोगी तो कुछ और सूंघ ले। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। चलो बैठो। बहुत हो गया तुम्हारा, मैं घर जा रही हूँ। घर जा रही है? घर जाके क्या करोगी एक बात बताओ। क्या करूँ? नाचूंगी, ठीक है? नाचोगी? चलो आओ ही तमीज नचा ही दो। नहीं है तुम्हें तो। मैं जा रही हूँ। अरे अरे पागल हो क्या, इधर तो आओ। अच्छा बात तो सुनो, अच्छा बात सुनो, नहीं करूँगा आप, कुछ नहीं करूँगा। आप बैठो, रिलैक्स होकर बात करते हैं आराम से, तसल्ली से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है? प्यार से, प्रेम से। टाइम देख लूँ, टाइम देख लूँ क्या हुआ है। लगा रखे। वो भाई 5 बज गया हाँ, है। तो फिर 5 बज गया है, घड़ी में बजा है 5 और मार देते हैं हम पाद। कैसा लगा मेरा मजाक? अरे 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 अरे, अच्छा इधर तो आओ। अच्छा नहीं करूँगा अब। हाँ हेलो, लिसन, लास्ट बार, अच्छा एक बार आ जाओ, एक बार प्लीज, कम फास्ट, कम जल्दी आओ यार, 5 बज गया है। 5 की बात एक ही मार दी, आओ बस, एक ही मारा लास्ट, अब नहीं मारूंगा, अब नहीं मारूंगा, इधर आओ। मत करो। अच्छा आओ एक गेम खेलता हूँ, गुस्सा आ रहा है। अच्छा एक गेम खेलता हूँ। आधा पादा क्या कर रहे हो? अधड़न पधड़न किधर की पधड़न किधर, इधर उधर की उधड़न किधरन इधर में चले गया सुनो कला पीछे लपुआ Are you out of your अब कली ये लपू लड़की लड़ाई लुआ अल बसूरा अल गबूरा या बले बले। बैठो तो, ये बोल रहा था मैं इधर बैठ जाऊँ। दिमाग क्यों खराब कर रहे हो मेरा? दिमाग खराब हो गया? मेरे को ये बात सुनने की अच्छा दिमाग ठीक करता हूँ, इधर लाओ। मजा आया? ठीक हुआ दिमाग? क्या है ये? दिमाग ठीक हुआ? अभी ठीक नहीं हुआ? अबे डॉक्टर क्या दवा देगा, जो दवा हम दे रहे हैं। हरकतें ही देख रहा है। देखने दो हरकतें, क्या हो गया? सबको दिखना चाहिए ना कि सबको आता है, हमको भी आता है और अच्छे से आता है। हमें पाधना आता है और कुछ नहीं आता है। तुम्हें आता है क्या? तुम भी दिखाओ अपना टैलेंट। आओ कम। अच्छा आओ, अब नहीं करूँगा। अच्छा आओ, अब नहीं करूँगा, लास्ट बार। पागल हो? ओ हेलो हेलो हेलो, ओ पगली, ओए ओए चिंपैंजी। अच्छा एक बार लास्ट बार आजा, फिर जा रहा हूँ, फिर चलते हैं 5 मिनट चाय पीने चलेंगे, पक्का पक्का चाय पीने चलूँगा। 1 कप चाय, जल्दी आओ, इधर बैठो। अच्छा इधर तो बैठो, कुछ नहीं करूँगा, लास्ट बार बैठो तो, यहाँ बैठो। तुम्हारे लिए चंद शेर पेश करता हूँ, सुनाओ? सुनना चाहोगे? बको। ऐसे नहीं, थोड़ा सा तमीज से बोलोगे? बताइए जी, बोलिए जी। ऐसे भी नहीं, थोड़ा मजा। यार मार्क्स हटाओ, जो मार्क्स अच्छा नहीं सलमान लग रहा। पागल हो गए हो क्या? मार्क्स अच्छा नहीं लग रहा। अब अच्छी लगी ना, हीरोइन लग रही हो एकदम। अब एक काम करो, इसे मार्क्स को अंदर डालो जेब में। एक चीज दिखाएं तुम्हें, हमें गायब होते हुए देखोगे, शक्तिमान बनते हुए देखो, शक्तिमान तो अरे गायब नहीं हुआ मैं भाई यार। कैसा था? अच्छा सच बताओ कैसा था? मूली का था ना, मूली का था ना, टमाटर का था। देखो सलाद डला हुआ था इसमें, मजा आ जाएगा। अच्छा एक बात सुनो, मेरी बात सुनो। एक चीज दिखाऊं तुम्हें? एक चीज दिखाऊं? यहाँ बैठो, यहाँ बैठो, यहाँ बैठो तो। अच्छा यहाँ बैठो तो, एक बार बैठो, कुछ नहीं करो।
1 2 3 4। कैसा लगा? अच्छा इधर तो लास्ट सुन लो। अच्छा एक चीज दिखाता हूँ, आओ तुम्हें एक चीज दिखाऊं। बस अब नहीं मजे लूंगा, सुनो मेरी बात। मैं तुम्हारे साथ एक प्रैंक कर रहा था, छोटा था, सुनो तो प्रैंक था, ये कोई prank कसम से मजाक था, कुछ ये नहीं था। होता ना, ऐसा ऐसे ही नहीं होता, होता। थोड़ा सा मजाक ऐसा करा नहीं था होता। तुम्हारे साथ। आई एम सॉरी, ठीक है। और कैमरा देखना चाहोगी? नहीं देख, कैमरा देखना नहीं चाहोगी? देखना, एक बार देख लो लास्ट। नहीं देखना। देखो अच्छा सामान पीछे बदतमीजी मत देखो, करो, हो छोड़ो। गया लास्ट हो गया। मेरा मन करे तुम्हारे बात थप्पड़ मार कैसे दूं लगे, मैं। मजा आया नहीं?